अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बाबर सलीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो प्यारे दोस्तों, अगर आपके पास भी कोई साउंड वगैरह का इशू है, आपके मोबाइल में साउंड वगैरह का इशू हुआ है, सिर्फ रिंगटोन्स वगैरह ऑन हो रही हैं, कोई साउंड बाहर नहीं आ रहा है, स्पीकर वगैरह ओपन कर रहे हैं, सिर्फ हेडफोन लगा के आपका जो साउंड है वो आ रहा है, या कोई भी साउंड का इशू है, तो उसके लिए मैं आपको आज एक बहुत अच्छी ट्रिक दिखाने लगा हूँ। क्योंकि मैंने खुद, मेरे साथ भी काफ़ी ये इशू हुआ है। आज दिन को 4-5 घंटे बड़ा ख्वार हुआ हूँ मैं इसके पीछे। काफ़ी वीडियोज़ वगैरह देखी हैं तो उसमें भी यही बता रहे थे, अगर आप सॉफ्टवेयर अपडेट है फिर भी नहीं हो रहा है तो आप इसको, जो आपका मैकेनिक वगैरह है उसके पास ले जाएं। तो मैंने ऐसा नहीं किया है, मैंने खुद इसका हाल ढूंढा है। तो क्योंकि यार आपको पता है इस तरह का कोई इशू तो मोबाइल में था नहीं मेरे। मैंने कहा यार ओल्ड भी नहीं, गिरा भी नहीं है, तो क्या इशू होना है। तो उसके बाद इसका मैंने एक सॉलिड हाल ढूंढा है, वो आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। ठीक है, सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग जैसे ही आपकी ओपन होगी, सेटिंग में आपने सबसे नीचे जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा वहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट का। अगर आपका सॉफ्टवेयर अपडेट है तब भी ये आपकी ये प्रॉब्लम है सॉल्व नहीं हो रही थी, मेरे पास भी बिल्कुल यही इश्यू आ रहा था। ठीक है, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ मैंने कैसे सॉल्व किया है। आपने सेटिंग में सबसे टॉप पे जाना है। अभी यहाँ से स्क्रॉल डाउन आपने थोड़ा थोड़ा इसको करना है। जब स्क्रॉल डाउन यहाँ से करेंगे, नीचे आपको एक मैनेजमेंट का ऑप्शन नज़र आ जाएगा। ठीक है, जनरल मैनेजमेंट का। जनरल मैनेजमेंट का ऑप्शन जब नज़र आएगा, इसको आपने क्लिक करना है। ये क्लिक करके कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने शो होगा। यहाँ से नीचे आ जाना है। नीचे आपको एक रीसेट का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। ठीक है, यहाँ पे रीसेट का जो ऑप्शन है इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आगे ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल डाटा। तो यार इसमें आपने डरने की बिल्कुल भी आपको कोई ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि इससे आपका कोई भी पर्सनल डाटा जो रीसेट नहीं होगा। आपकी जो गैलरी है वो उधर ही रहेगी। आपका सिर्फ जो साउंड का इशू आ रहा है सिर्फ वही रीसेट होगा, सिर्फ साउंड। क्योंकि वहाँ पे अगर आपसे कोई सेटिंग गलत हुई है तो वो खुद ब खुद रीसेट हो जाएगी और आपका जो साउंड का इशू है वो हल हो जाएगा। इसको जब आपने ओपन करना है तो यहाँ पे आगे ऑप्शन आएगा आपके पास कि रीसेट। रीसेट पे जब आप क्लिक करेंगे तो आगे आपके पास एक परमिशन मांगेगा, जो आपका स्क्रीन लॉक है या जो भी है आपने वो लगा देना है। जब आप वो लगाएंगे तो आपके पास आगे फिर ऑप्शन आएगा रीसेट का। यहाँ से आपने बगैर डरे रीसेट कर लेना है। इससे आपके जो आपका मोबाइल है उस पर कोई असर भी नहीं पड़ेगा। ठीक है, मैंने भी सेम इस तरह किया है तो मेरा साउंड इशू फिक्स हो गया। ठीक है, आपने भी बिल्कुल ऐसे ही करना है, बिल्कुल डरना नहीं है। तो प्यारे दोस्तों, ये थी आज की एक छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्प हो रही होगी। अगर आपके लिए वीडियो हेल्प हो रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।